हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है मेघा और यूजुअली मैं पढ़ाने का वीडियो लाई थी 2 बार, लेकिन ये जो है ये कोई पढ़ाने का वीडियो नहीं लाई हूँ मैं, और कुछ यूज़फुल वीडियो है कि सर्दी जुकाम हो तो हम क्या करें। वैसे कोरोना के टाइम सबको पता है सैनिटाइज़र तो यूज़ करना ही चाहिए, तो इसको आप हमेशा अपने साथ रखें। और आज जो है हम कुछ ऐसा बनाएंगे कि अगर आपको ज़ुकाम है, चाहे आपको सर्दी है, चाहे कुछ भी आपको अगर गले में खराश है, जो भी है, तो आप इस घरेलू उपाय का यूज़ करके आप अपना आराम पा सकती हैं। उसके पहले जो है मैं आपको किसी से मिलवाना चाहूँगी। ये है मेरी सिस्टर इन लॉ, तो ये ही बनाएंगी जो आज उसको पाक बोलते हैं। तो चलिए देख लेते हैं उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। हाँ, तो ऐसा कोई चम्मच ले लेना आप, और फिर ये हमने लिया है 3 चम्मच चीनी। जो बादाम आपके पास हो, क्योंकि बादाम तो पता ही है गर्मी होता है, तो फिर मैंने कुछ आलमंड्स और कुछ वॉलनट्स ले लिए हैं। ये मैंने कुछ लौंग ले लिया है। ये सूट है, मतलब जो होता है ना सूखा हुआ जिंजर, वो है। कुछ क्या बोलते हैं उसको, काली मिर्च है, और 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच हल्दी। चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। चलिए, तो मैं आ गई हूँ मेरे किचन में, और जितना सामान मैंने आपको दिखाया है सबको पहले हमें एक पाउडर बनाना पड़ेगा। चलिए बना लेते हैं। तो चलिए हम लोग आ गए हैं अपने किचन में। ये मैंने इसका पाउडर बना लिया है, और फिर कैसे बनता है चलिए देख लेते हैं। चलिए, तो हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है, गैस जला दिया है। कढ़ाई गर्म होते ही हम इसमें क्या डालेंगे दीदी? 3 चम्मच तेल डालना है। 3 चम्मच तेल डालेंगे, सरसों का तेल। अभी हो गया। तो 3 चम्मच तेल हमने डाल लिया है। अब तेल को गर्म होने देंगे ना? हाँ, तेल गरम हो जाएगा। ठीक है, चलिए तेल को गर्म होने देते हैं। जो पाउडर हमने तैयार किया था, अब उसको हम इसमें डाल के पकाएंगे। ये तो खाने में भी अच्छा होता है, और सेहत के लिए तो सही में अच्छा होता ही है। मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये धीमी आंच करके इसको पकाना है, ऐसे इसे चलाते रहना। गैस मीडियम रखेंगे, ज़्यादा तेज भी नहीं और ज़्यादा लो भी नहीं। अब ऐसे धीरे धीरे इसको पकाना है। इसको हम अब 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट बाद इसे हम रख देंगे नीचे। ठंडा हो जाने के बाद तब इसको चम्मच से लेके खाना है। अब ये धीरे धीरे लाल होके अच्छे से पक गया है। अब इसको हम इस कढ़ाई को नीचे रखेंगे। तो जैसे जब तक ये लाल हो जाता है ना, तब तक अगर 10 मिनट से कम भी लग सकता है, 10 मिनट से ज़्यादा भी लग सकता है। जैसे थोड़ा लाल हो जाए, फिर अब गैस बंद करके इसको ठंडा होने देना। हेलो, तो चलिए हमारा बन गया है पाक, खाने के लिए रेडी है। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, ये मेरे हस्बैंड है, और जो बनाया है वो मेरी दीदी है। चलिए उनको पूछते हैं कि कैसा बना है। बताओ कैसा बना है। बहुत बढ़िया बना हुआ है। मेरी सेहत 2 दिन से इतनी ज़्यादा खराब थी, क्या बताऊँ आज, लेकिन इसको खाने से लग रहा है मैं ठीक हो जाऊँगा। टेस्ट करके बताइए कैसा बना है। वाह, बहुत बढ़िया बनाई है। नया वीडियो डाल रहे हैं ना, थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, उसमें आप लोग देखना मत कुछ। चलिए ठीक है, अगर आपको हमारा ऐसा वीडियो और देखना हो तो नीचे कमेंट करें, लाइक करें। बाय बाय कर दो सब। बाय बाय। बाय बाय।